ऐसी खस्ता और क्रिस्पी मट्ठी आप भी अपने घर पर इजीली बना सकते हैं। सबसे पहले 2 कप मैदे में कसूरी मेथी, नमक, कलौंजी, अजवाइन, देसी घी डालें। अब पानी डालकर इसका टाइट डो तैयार कर लें। अब एक बोल में कॉर्नफ्लावर और घी का पेस्ट बना लीजिए और डो को बेलिए, उस पे ये पेस्ट लगाइए और रोल करके छोटे पीसेस में कट कर लीजिए। अब हर पीस को बेलकर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लीजिए और बस आपकी क्रिस्पी, फ्लेकी और सुपर टेस्टी मट्ठी तैयार।